मुस्लिम समाजातील महिला आक्रमक थेट पोलीस अधीक्षक कार्यालयावर काढला मोर्चा नितेश राणे हाय हाय अशा दिल्या घोषणा रविवारी अहमदनगर शहरामध्ये हिंदुत्ववादी नेते नितेश राणे यांच्या उपस्थितीमध्ये महंत रामगिरी महाराजांच्या समर्थनार्थ समर्थन रॅली काढण्यात आली होती या रॅली दरम्यान दिल्ली गेट येथे मुस्लिम समाजाबद्दल नितेश राणे यांनी एक वक्तव्य केलं त्या वक्तव्यानंतर मुस्लिम समाजामध्ये संतापाची लाट निर्माण झाली आहे आणि मोर्चा मुकुंद पोलीस अधीक्षक कार्यालयावर धडकले आहेत नितेश राणे हाय हाय अशा घोषणा देखी देखील यावेळी देण्यात आल्या नितेश राणेंना अटक करण्याची मागणी देखील निवेदनाद्वारे करण्यात आली आहे सप्टेंबर रोजी आमदार नितेश राणे अहमदनगर मे रामगिरी महाराज इनके समर्थन में रैली निकाला निकाली गई है तो रैली के बा, रैली के अंदर नितेश राणे साहब ने मुसलमान समाज को टारगेट करके भड़काऊ भाषण दिया है कि आपके मस्जिदों में घुस के हम आपको मारेंगे नव्वे टक्के विद चौदह टक्के ऐसा है मुस्लिम समाज चौदह टक्के और हिंदू समाज नौ टक्के ऐसी गलत भाषण आप ना दिए क्योंकि अहमद नगर में मुस्लिम हिंदू समाज एको से रहते हैं और भाईचारा रहता है आपने यहाँ पर आके अहमदनगर का माहौल ख़राब नहीं करना चाहिए क्योंकि आने वाले सोलह को मोहम्मद पैगंबर इनकी जयंती है और सन उत्सव भी है। हमारे हिंदू समाज के भाइयों ने और मुसलमान समाज के भाइयों ने व्यापारी समाज ने सन उत्सव के अपना व्यापार करने के लिए सामान लेके आए ताकि इसके ऐसे गलत बयान के वजह से दो धर्मों में तेड़ निर्माण होके हमारा आर्थिक व्यवहार भी बंद पड़ गया है तो मैं चाहती हूँ कि इसके बाद नितेश राणे साहब को अहमदनगर जिला बंदी दिया करी जाए और भड़काऊ भाषण इसके बाद कोई भी कोई भी राजकीय पुडारी उ, उनका पहले अल्टीमेट एसपी साहब ने देखना उसके अंदर भड़काऊ भाषण है उसके बाद उनको परमिशन देना तो मैं यही चाहती हूँ कि अहमदनगर हमारा हिंदू मुस्लिम एकोपा के साथ हम रह रहे हैं तो आपने इसके बाद किसी को भी राजकीय पुडारी को अगर आपने परमिशन दी है तो इसके बाद भड़काऊ भाषण किसी ने मुस्लिम समाज के बारे में नहीं देना इनको गया या, क्या वो हम आए बाद उनके दरवाजे बंद हो जाते हैं हम उसमें से हैं नहीं हमको यहाँ महाराष्ट्र में एकता से रहना चाहिए इसलिए हम गच्चू बैठे हैं और वो बोला था कि हमारे में दम नहीं है ये बात उसने गलत कर कर गाया है इसलिए उसको कार्रवाई करे जाए उसको अटक करा जाए उसको इसके बाद नगर में आन दिया नहीं जाए जिला बंदी किया जाए और उसके बाद वो बोरा जो दरवाजे बंद है तो हम बाहर खड़े ले हैं कभी भी आ सकता और हमारे से नड़ सकता